ये जो हमारे साशा भैया हैं, बगल में बैठे हैं, हंस रहे हैं। आज इन्होंने बुलेट चलाते चलाते पैर कर लिया फ्रैक्चर। तो देखो ये है भाई वो टूटा हुआ पैर, कच्चा प्लास्टर बंधा है इस पे, और जा रहे हैं गाड़ी में ईसीएम डालने। अब बताओ। आज हम डायग्नोस करेंगे TUV 300। डेस्कटॉप, न्यू फोल्डर, नो ईसीएम चैलेंज। ये इस आदमी को ये टूल बोल रहा है कि चैलेंज करता हूँ बिना ईसीएम का गाड़ी चालू करके, बताओ। उसको फिक्स ये करा आदमी लेते कल रात के बाद हैं। भी नहीं मान। पीछे अगर आप देखोगे तो ये बैसाखी रखी है एक, और ये ईसीएम रखा है जो गाड़ी में फिट होगा, छाता वाता लेके। कल पैर टूटा है और ये आदमी मान नहीं रहा है। शाम के 5 बजे से लेकर के अभी रात का 10:30 बज रहा है, अब जाके इनका सॉफ्टवेयर चला है। एक पागल रोड के किनारे बैठी, वो रोड के बीच में हो जाती, तो मैं गाड़ी साइड में करके आगे बढ़ा भी नहीं पाया। और उस जब मैं गाड़ी से टकराया तो मेरे पैर में साइन चोट लगी, मुझे दर्द सा हुआ, पर मुझे ऐसा लगा कि ठीक है पैर। पर जब मैं गाड़ी से उतरा तो मैं पैर रख नहीं पाया, पता चला पाँव में उंगली टूट गई है। कंटिन्यू है ना। अरे आगे भी तो बताओ, हो गया क्या तुम्हें? अरे क्या कर रहे हो, कहाँ जा रहे हो तुम गाड़ी लाई हो? गाड़ी? हाँ, लेकिन दौड़ना क्यों? एक काम करो, अंदर से मेरे जूते निकालो। ये खाने के बीच में जूते किस लिए चाहिए तुम्हें? ये लो। ये क्या कर रहे हो? अजय, अजय पागल हो गए हो क्या?